नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूं कविता। मेरे कुकिंग चैनल कविता की रसोई में आप सबका फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं बनाने वाली हूं पोहे और मकाई के चिवड़े की नमकीन। ये नमकीन बनाना बहुत आसान है, ये खाने में बहुत स्वादिष्ट है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए बनाना, और इसे आप इवनिंग और मॉर्निंग टाइम में चाय के साथ खा सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं ये नमकीन बनाना। नमकीन बनाने के लिए हमने ये सामग्री ली है। 1 बाउल हमने ये पतला पोहा लिया हुआ है। 1 बाउल हमने ये मकाई का चिवड़ा लिया हुआ है, किसी भी किराने की दुकान पे आपको ये मिल जाएगा। हाफ बाउल हमने ये पीनट लिया हुआ है। 1 टेबल स्पून हमने पीसी हुई चीनी ली हुई है। नमक स्वाद अनुसार। और हमने कुछ ये काजू के टुकड़े और किशमिश लिए हुए, ये ऑप्शनल है। हमने 5-6 ये कड़ी पत्ते और 1 ग्रीन चिली को चॉप कर लिया हुआ है। 10-12 हमने मखाने के दाने लिए हुए हैं। 1 टेबल स्पून रेड चिली पाउडर, 1 टेबल स्पून हल्दी पाउडर, 1 टेबल स्पून चाट मसाला, और तेल लिया है हमने फ्राई करने के लिए। हमने गैस पे कढ़ाई पहले से गर्म होने के लिए रख दिया है। हमारा तेल गर्म हो चुका है। उसको चेक करने के लिए हम एक मकाई का चिवड़ा डालेंगे। मकाई का चिवड़ा अच्छे से ऊपर आ गया है फूल के। गैस का फ्लेम हम हाई करके मकाई के चिवड़े को फ्राई करेंगे। इससे मकाई के चिवड़े अच्छे से फूलेंगे। अब हमारा मकाई का चिवड़ा अच्छे से फ्राई हो चुका है। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरह हम सारे मकाई के चिवड़े को फ्राई करेंगे। हमने जो काजू, किशमिश और मखाने के लावे लिए हैं वो ऑप्शनल है। आप उसके बिगर भी नमकीन बनाएंगे तो बहुत टेस्टी नमकीन बनेगी। आप ट्राई करो ये नमकीन बनाना। सेकेंड बैच चिवड़ा डालेंगे फ्राई करने के लिए। आप सिर्फ मकाई के चिवड़े का भी नमकीन बना सकते हैं। मैंने इसमें पतला पोहा भी यूज़ किया हुआ है। सारे मकाई के चिवड़े फ्राई हो चुके हैं। अब इसमें हम पीनट डालेंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम रख के पीनट को फ्राई करेंगे। पीनट को हमें लाइट ब्राउन होने तक फ्राई करना है। पीनट हमारा जब फ्राई हो जाएगा तो उसके ऊपर की स्किन निकल आएगी, तो समझिए कि हमारा पीनट अच्छे से फ्राई हो चुका है। पीनट को फ्राई करने के लिए हमें 2 मिनट लगे हुए हैं। हम पीनट को और ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, नहीं तो हमारा पीनट है वो जल जाएगा, तो उसका टेस्ट खराब आने लगेगा नमकीन में। अब हमारा पीनट अच्छे से फ्राई हो चुका है। इसे हम एक प्लेट में निकाल देंगे। अब इसके अंदर हम ये मखाने का लावा डालेंगे। इसे हम आधा मिनट तक बस फ्राई करेंगे। मखाना का लावा हो चुका है, इसे हम निकाल लेंगे। अब इसके अंदर हम काजू और किशमिश डालेंगे। काजू और किशमिश को हम आधे मिनट तक फ्राई करेंगे कि हमारा काजू लाइट ब्राउन हो जाए और किशमिश थोड़ा सा फूल जाए। जैसे कि मैंने आपको बताया है कि काजू, किशमिश और मखाने का लावा ऑप्शनल है। इसे डालने से हमारा जो नमकीन का टेस्ट है बहुत अच्छा आएगा और फिर प्रेजेंटेशन भी अच्छा लगेगा। आधा मिनट हो चुका है, हमारा काजू और किशमिश अच्छे से हो चुके हैं। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। हम कढ़ाई में थोड़ा सा तेल रहने देंगे और बाकी का तेल निकाल लेंगे। फिर उसके बाद हम पतला पोहा फ्राई करेंगे। गैस का फ्लेम हम स्लो करके इसमें कड़ी पत्ता और मिर्ची डालेंगे। इसे हमें थोड़ा क्रिस्पी करना है। अब कड़ी पत्ता मिर्ची हो चुके हैं। गैस का फ्लेम स्लो करके इसमें हम हल्दी डालेंगे। हल्दी को अच्छे से तेल में हम पकाएंगे। हल्दी अब हो चुका है, इसमें हम थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे और नमक को भी अच्छे से हम तेल में मिक्स कर देंगे। अब इसके अंदर हम पतला पोहा ऐड करके अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये पतला पोहा है, जल्दी पक जाता है। इससे ज़्यादा हमें पकाना भी नहीं है। आप देखेंगे बहुत क्रिस्पी हो जाएगा ये अभी थोड़ी देर में। हल्दी, सब मसाले अच्छे से मिक्स हो चुके हैं इसमें। आप देख सकते हैं ये क्रिस्पी हो चुका है चिवड़ा। गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे और सारी सामग्रियां जो हमने फ्राई की है, ठंडा होने के बाद हम सारी सामग्रियों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। हमने एक बड़े थाली में पतले पोहे को निकाल लिया है, ठंडा हो चुका है ये। अब इसमें हम ये मकाई का चिवड़ा मिक्स करेंगे।
फ्राई किए हुए पीनट डालेंगे इसमें और फ्राई किए हुए काजू, किशमिश और मखाने के अलावा अब इसमें हम नमक डालेंगे। हमने पहले से चिवड़े में थोड़ा सा नमक डाला है, इसलिए सोच समझ के नमक डालेंगे इसमें। और पिसी हुई चीनी हम इसमें पूरा ऐड करेंगे। पिसी हुई चीनी से ये नमकीन का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अब इसके अंदर हम चाट मसाला ऐड करेंगे, रेड चिली पाउडर, और अब सारी सामग्रियों को हम हाथों से अच्छे से मिक्स करेंगे। सारी सामग्रियां अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। अब इसे हम एक प्लेट में निकालेंगे प्रेजेंटेशन के लिए। फ्रेंड्स, आप ये नमकीन की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको ज़रूर पसंद आएगी। ये खाने में बहुत स्वादिष्ट है। और हमेशा की तरह अपने एक्सपीरियंस नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिए। मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल कविता की रसोई को सब्सक्राइब कीजिए। तो फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए फ्रेंड्स, बाय बाय।